गांव के स्कूल जाने वाली रास्ता इतना खराब है कि बच्चों को रोज अपनी जान जोखिम में डालकर स्कूल जाना पड़ रहा है। रास्ते में कीचड़ और गड्ढे होने के कारण आए दिन बच्चे फिसल कर गिर जाते हैं। आने वाले राहगीरों को भी रोज मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। जनता की मांग है कि मौके की जांच कर शीघ्र सुधार हो। ग्रामवासियों ने प्रशासन से मांग की है कि इस गंभीर समस्या को संज्ञान में लेते हुए तत्काल मौके का निरीक्षण किया जाए और संपर्क मार्ग की मरम्मत कराकर उसे उपयोगी स्थिति में लाया जाए। यह मार्ग ग्रामीणों को आने जाने का रास्ता एकमात्र है, जिससे सारे गांव वाले अपने दैनिक कार्यों को सुचारू रूप से संपन्न करते हैं।